अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अरबाब अज़हर है और हम आज आए हुए हैं फिल्टर हाउस में और मैं काफ़ी सालों से आ रहा हूँ इनके पास और इनकी सर्विस बहुत अच्छी है माशाल्लाह। और अगर आपको अपना टाइम भी बचाना है और आपको अपना काम भी अच्छा चाहिए तो आप प्लीज़ विज़िट करें इधर। और ये इनकी बहुत अच्छी सर्विस है और इनका स्टाफ भी माशाल्लाह बहुत अच्छा है और ये बहुत कोऑपरेट करते हैं। थैंक यू सो मच।